فوجی سرداروں، ابھی ہم اپنے بڑے بھائی شہنشاہ ابو بکر کی موت کا غم نہ بھلا سکے تھے کہ آپ سب نے مل کر ہمیں حکومت بغداد کا معافی اور تخت و تاج کا سرپرست بنا دیا. جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ مرحوم شہنشاہ کی بیوہ بیگم حاملہ ہے، اس لیے تخت کے حقیقی وارث کی پیدائش تک ہم اس ذمہ داری کو سنبھالیں گے. گستاخی معاف ہو حضور، جب تک حکومت کا اصلی وارث بالغ ہو کر حکومت کے لائق نہیں ہو جائے گا تب تک حکومت کی ذمہ داری آپ ہی کے سر رہے گی. یہ ہم سب کی درخواست ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اگر آپ سائے ہیں تو ہمیں منظور ہے. محافظ بغداد زندہ باد! محافظ بغداد زندہ باد! محافظ بغداد زندہ باد! جیسے آپ کے بڑے بھائی شہنشاہ بغداد ابو بکر کو ختم کر دیا تھا، ویسے ہی ان کے ہونے والے بچے کو ختم کر دیا جائے گا. رعایا یہی سمجھے گی کہ شہنشاہ بغداد کی موت کے بعد ان کی بیوہ بیگم کے جو تخت و تاج کا وارث پیدا ہوا وہ پیدا ہوتے ہی مر گیا. ابا حضور، پیدا ہوتے ہی کے بجائے پیدا ہونے سے پہلے مر جائے تو کیسا رہے گا؟ بیٹا سلیم، ابا حضور، مثال طور پر مرغی کا انڈا، انڈے میں سے جب بچہ نکلے گا اور اسے مارنے کی کوشش کی جائے گی تو بچہ چوں چوں بولے گا اور مرغی چوں چوں، لہٰذا انڈے کو پہلے ختم کر دیا جائے، نہ چیں چیں نہ چوں چوں. کیوں فضلو؟ بالکل ٹھیک، نہ چیں چیں نہ چوں چوں. تم اس ملک کے ہونے والے بادشاہ ہو، تمہیں بادشاہوں کی طرح بات کرنی چاہیے. ٹھیک ہے، ہم سن رہے ہیں، گفتگو جاری رہی. ہاں، سب سے پہلے ہم اپنے ساتھیوں کی رائے جاننا چاہتے ہیں تاکہ ہمیں معلوم ہو سکے کہ کون ہمارے ساتھ ہے اور کون ہمارے خلاف ہے. ہم سب ساتھ دیتے ہیں. ہم تو اپنی جان کی بازی لگا کر آپ کا ساتھ دیں گے. شاباش. اب سوال یہ ہے کہ کس طرح اس کام کو سر انجام دیا جائے. بچہ پیدا تو ہونے دیجیے سرکار، ننی سی جان کو ختم کرنا کیا مشکل ہے. میری ناچیز رائے میں پہلے بچے کو وہاں سے اڑا لیا جائے اور بچے کی ماں کو ختم کر دیا جائے. بچے کو اڑانے والے کا سر گھر سے الگ کر دیا جائے گا. رستم بغداد، جب تک رستم بغداد زندہ ہے شاہی خاندان کی کسی فرد کی طرف کوئی آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھ سکتا. ہم تمہاری وفاداری کی تان ہیں. میں تم جیسے جگہبازوں کا نہیں. شہزادہ سلیم کی تخت نشینی کے بعد بھی آپ کا عہدہ قائم رہے گا اور اگر آپ ہمارا ساتھ دیں گے تو آپ کے مرتبے میں ترقی بھی کر دی جائے گی. میں تم جیسے نمک حراموں کو عہدہ اور مرتبہ کو تھوکتا ہوں. جان عزیز نہیں، مجھے اپنا فرض زیادہ عزیز ہے. اگر فرض زیادہ عزیز ہے تو اس کا انعام بھی لیتے جاؤ. ہمارا راز جاننے والا زندہ نہیں رہ سکتا. کوٹ مار. جی حضور. Thank you.
हुआ बाबा? मुझे सिर्फ इतना बता दो बाबा कि किसने तुम्हारी हालत कर दी। सुनो बेटा, बगदाद के तख्त व ताज का असली वारिस पैदा होने वाला है। हारून और चन्ने उसे पैदा होते ही खत्म करने की साजिश कर रहे हैं। बेटा, अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। आज से मेरी बच्ची नसीम की जिम्मेदारी भी तुम पर। आ, आ, तुम बेफिक्र रहो बाबा, मैं तुम्हारे कदमों की कसम खाकर कहता हूं कि जब तक जालिमों को खत्म न कर लूंगा चैन से न बैठूंगा। आज से मेरी जिंदगी का एक ही मकसद होगा, बगदाद के होने वाले वारिस की हिफाजत। यही मेरा फर्ज होगा और यही ईमान। तो तुम हमें खत्म करोगे? यही तुम्हारा फर्ज और ईमान होगा? सांप का बच्चा सांप और बागी का बेटा बागी, लेकिन मैं भी चंगेज हूं। लो, काम लो नसरीन, सब ठीक हो जाएगा। नसरीन, हुकूमत से टकराने के बाद अब हमारा यहां रहना खतरे से खाली नहीं, इसलिए तुम सीमान की पहाड़ियों में जहां हमारी खुफिया जगह है वहां पहुंच जाओ। मेरा महल में जाना बहुत जरूरी है। क्यों? मेरा ख्याल है अब तक शहजादे की पैदाइश हो चुकी होगी और मुझे हर कीमत पर उसकी हिफाजत करनी है। तो मैं भी आपके साथ चलूंगी। आपकी बजाय मैं महल में आसानी से जा सकती हूँ और इस तरह हम लोग अपने मकसद में कामयाब हो जाएंगे। I'm going to go to the hospital.
वल्ला सरापा हुस्न ही हुस्न है। कसम खुदा की बादशाहों की सबसे बड़ी कमजोरी होती है हसीन लड़की, और तुम हसीन हो। हसीन तो है सरकार मगर लड़की नहीं। लड़की नहीं है तो क्या है? बदतमीज। बच्चा नहीं देखते हैं सरकार, बच्चा यानी बच्चे की। नहीं नहीं, ये बच्चा मेरा नहीं है। तुम्हारा नहीं तो किसका है? फजलू बच्चे को ले लो। नहीं नहीं, क्यों नहीं? फजलू देखिए, आप मुझे कहीं भी छुपा दीजिए, वो लोग इधर ही आ रहे हैं, मैं आपका एहसान जिंदगी भर नहीं भूलूंगी। घबराओ मत, तुम्हें हम अपने दिल में छुपा लेंगे। क्यों फजलू? मगर ये बच्चा। ओहो, अब मैं कैसे समझाऊं? अच्छा मैं जाती हूँ।
दिखाई नहीं देता, ऐसे दिखाई नहीं देता।
आखिर आप चाहते क्या है? हम तुम्हें चाहते हैं, हम तुम्हें मोहब्बत करते हैं, मगर मैं आपसे नफरत करती हूँ। हम तुम्हारी नफरत को मोहब्बत में बदल देंगे, क्या तुम नहीं जानती कि हम कौन हैं? अच्छी तरह से जानती हूँ कि आप कौन हैं। आप वो हैं जिसके खातिर शहंशाह बगदाद का खून हुआ और उस समय बगदाद को अपनी जान से हाथ धोने की। हम बगदाद के होने वाले बादशाह हैं। यही तो गिरावट की इंतहा है। आप तख्तो ताज के जायज वारिस को खत्म करके खुद बादशाह बनने के ख्वाब देख रहे हैं। हम बगदाद के होने वाले बादशाह हैं और तुम हमारी होने वाली बदतमीज। चलने लगे तुम्हें लड़की, तुम्हारी ये मजाक। बादशाह सलामत पर हाथ उठा, निकल जाओ यहाँ से। क्या निकल जाओ? दूर हो जाओ हमारी नजरों के सामने से। मगर मैं तो कह रही हूँ, हम कुछ नहीं समझते, हुक्म के तामील हो। बाहर पहरेदार है। हमने जो कह दिया वही रोकेगा तुम्हें। अच्छा मैं जा रही हूँ। जाओ। मैं सच में जा रही हूँ। जाओ। शुक्रिया। ये कैसा शुक्रिया? ए लड़की, सच सच बताओ, तुमने दिल से शुक्रिया अदा किया या सिर्फ जुबान से? जो भी आप समझे। जो भी हम समझे, हम समझ गए। तुम भी क्या याद करोगी कि कोई शहजादा मिला था। आपने जिस लड़की को छोड़ दिया वो तो खैर सोचेगी कोई शहजादा मिला था, लेकिन जनाब ये कनीज क्या करे? कनीज भी यही याद करेगी कि कोई शहजादा मिला था। आज के अब्बा हुजूर को जब पता चलेगा कि आपने उसे छोड़ दिया है तो मालूम है क्या होगा? क्या होगा? उस लड़की की बजाय हम कोई और लड़की कैद कर देंगे। किसे कैद कर देंगे? किसी को भी कर देंगे, और कोई न मिला तुम्हें कैद कर देंगे। मुझे कैद कर देंगे? तो उसमें क्या है, तुम भी लड़की वो भी लड़की, और सच पूछो तो वो लड़की तुम्हारे आगे कुछ भी नहीं। अरे हमने अच्छा ही किया, उसे छोड़ दिया, तुम्हें पकड़ लिया। अरे देखो एक ही रात की तो बात है, तुम हमसे शादी करना चाहती हो ना, हमारे लिए तो सारी जिंदगी तुमको कैद में रहना चाहिए। मगर ये क्या मजाक है? मगर वगैरह कुछ नहीं फजलू। इधर आओ, बंद कर दो। हमारी शादी होने वाली है कनीज से, एहतियात से काम करना। क्या मजाक है, सुनिए तो जरा। लेकिन बाकी कल सुनेंगे, खुदा हाफिज। फजलो दुश्मन से बुरा होता है, मुझको अपने दिले ना डालते पर हो सकता। बदन फूल सा पहरन, जान कितने दिलों पे सितम ढाएगा। आजकल तुम कयामत कुछ कम नहीं, जो भी देखेगा दीवाना हो जाएगा। आजकल तुम कयामत कुछ कम नहीं। जुल्फे हटा लो खुदा के लिए, यूं न उलझन में डालो खुदा के लिए। दिल की दीवानगी और बढ़ जाएगी, दिल की दीवानगी और बढ़ जाएगी। इश्क कुछ और गुस्ताख हो जाएगा। आजकल तुम कयामत कुछ कम नहीं, जो भी देखेगा दीवाना हो जाएगा। चांद जैसा बदन फूल सा पहरन, बेरुखी का असर कुछ न होगा यहाँ। मान जाओ न लो इस कदर इम्तहान,
अपने दुश्मनों का हमें डर नहीं, अपने दुश्मनों का हमें डर नहीं, सोच लो तुम पे इल्जाम आ जाएगा, आज कल तुम कयामत कुछ कम नहीं, जो भी देखे दीवाना हो जाएगा, चांद जैसा बदन फूल सा पहन। रंग क्यों उड़ गया दिल पे क्यों हाथ है, दिल लगाया तो डरने की क्या बात है, मुस्कुरा कर जरा एक नजर देख लो, मुस्कुरा कर जरा एक नजर देख लो, चलते चलते जमाना ठहर जाएगा, आज कल तुम कयामत कुछ कम नहीं, जो भी देखेगा दीवाना हो जाएगा, चांद जैसा बदन फूल सा पहन, जान कितने दिलों में तुम जाएगा, चांद जैसा बदन फूल सा पहन। जरा हंस के बताओ ना। क्यों हंसू? मैं नहीं हंसूंगी। रो के बताओ। वाह, मैं क्यों रोऊं? मैं नहीं रोऊंगी। नहीं रोगे? तो फिर हम तुम्हें दोबारा पकड़कर घर में डालेंगे। नहीं नहीं, ऐसा मत कीजिए। ये लो मैं हंसती हूँ। नहीं नहीं, अब हंसने रोने से काम नहीं चलेगा, अब तो हम तुम्हें सिर्फ एक ही शब्द पे छोड़ सकते हैं। वो क्या? हमसे मोहब्बत करो। मोहब्बत कैसे करूं? मुझे नहीं आता। हम सिखाते हैं। सिखाओ। इधर आओ, आओ आओ आओ, मैं सिखाओ। हमारे घर देखो, कहो मेरे महबूब, कहो मेरे महबूब। मुझे मुझे तुमसे मोहब्बत है। मुझे तुमसे मोहब्बत है। बहुत अच्छी, मैं वादा करती हूँ कि हमेशा हमेशा तुम्हारी रहूंगी। मैं वादा करती हूँ कि हमेशा हमेशा मैं तुम्हारी रहूंगी। बस अब मैं जाऊँ? एक और। अब जा सकती हूँ। अभी जब जाकर दाएं हाथ से वो दारा और बच्चे गिरफ्तार कर लेता हूँ और बाएं हाथ से इनाम लेता हूँ 5,000 रुपया। 5,000? तुम दारा को गिरफ्तार करोगे? सुल्तान, तुम दारा को गिरफ्तार करोगे? अरे उसको, उसके तो बाप को भी गिरफ्तार कर सकता हूँ। लेकिन दारा तुम्हें मिलेगा कहाँ? जन्नम में, उसने पता बता दिया मुझे। हाँ, जन्नम में? तो तुम दारा को गिरफ्तार करने जहन्नम में जा रहे हो? तो जाओ जाओ जाओ, जल्दी जाओ। करो ना। बदलू
जमीला जमीला, इधर वही बच्चा है जिसके लिए ऐलान हुआ था। आज कुछ बात की फिक्र है, आज इनाम का मालिक हो चुका हूँ, इसे दबा पेश करूंगा, इनाम हासिल करूंगा। तैयारी करना ये नन्ही की जान और उस पर इनाम का ऐलान, कमाल है। आज तुमने हुकूमत का क्या बिगाड़ा है? अच्छा कोई बात नहीं, अब तो तुम्हें मैं दरबार में पेश करूंगा और इनाम हासिल करूंगा। सुल्तान, अब तुम्हारे पास कोई सबूत नहीं, ये बच्चे को तुमने छुड़ाया है। जिसकी दुकान उसका पकवान, और जिसकी टोकरी उसके अंडे। अरे अब तो इसे मैं दरबार में पेश करूंगा और इनाम हासिल करूंगा। जब इनाम मेरा होगा तो मेरी जमीला से शादी होगी, क्या समझे? समझ गया, क्या समझा? शादी करने चला हमारी बिल्ली, अरे हमारा बिल्ली हमसे ना कब अलगट अलगट कमाल है, जानते हो 10,000 का इनाम ले जा रहा हूँ। हाँ बच्चा मुझे दो, बच्चा तुम्हें दो। जा जा होश की दवा करो। भाई साहब ये फौजदारी क्यों? अगर हिस्सा चाहिए थोड़ा दे दूंगा, कोई बात नहीं उसमें। क्या नाम है आपका? दारा। ओ दारा, दारा तो एक न शुद्ध दो शुद्ध। वारे बेटा सुल्तान, तूने भी क्या तकदीर पाई है, 2,500 के बजाय 5,000। अब मैं तुम दोनों को दरबार में पेश करूंगा। अच्छा हुआ मेरा जन्म का चक्कर बन गया। चलो ऐसे नहीं आओगे, अरे हम उठा के ले जाएंगे, समझ से क्या हो। इस बार तो तुम्हारा जहन्नम का चक्कर बच गया, लेकिन फिर कभी ऐसी हरकत की तो सीधा जहन्नम में पहुंचा दूंगा। आदि तो पहुंच गई जमीन में। अच्छा लोगों का गला दबाना अलग चीज है, बच्चा संभालना अलग है। लाइए मेरे पास दीजिए, देखिए कभी चुप होता है। सवाल है देखा हो गया ना चुप। क्या काम करते हो? काम समाचार डुबड़ी बनाता हूँ, यानी कि मदारी। इस बच्चे की परवरिश करोगे? उस्ताद आप कहेंगे और मैं करूंगा, क्या बात है, मगर हमारी परवरिश कौन करेगा? मैं करूंगा। ये लो। ओह उस्ताद जो 1,000 साल जो, क्या बात है, बात है उस्ताद, बात कम मालूम हो रही है। और मिल जाएंगे। क्या बात है, एक बात याद रखना। कहो। इस बच्चे की जिंदगी हाँ तुम्हारी जिंदगी। क्या बात है। और इसकी मौत है तुम्हारी मौत। मैं मौत की बात करता हूँ हमेशा। बदलो ए बदलो, जमीला ए बदलो, जमीला जमीला संभाल ले माल के बदले बच्चे।
बच्चा वापस गया। चलो ये अच्छा हुआ, अब बीवी ना मिली, बच्चा ही मिल गया। बदरू चुप रहना। जमीला ये दारा की अमानत है, इसकी परवरिश करना हमारा काम है। हाँ? मगर याद रखना, अगर ये गायब हो गया तो समझ लो कि हम सब गायब हो जाएंगे। लेकिन दारा की अमानत की परवरिश हर क्यों करे? क्यों करे? क्यों करे? क्यों करे? अरे अब तो देखो मुस्कुरा कर। चल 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 झूम के चल, चल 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 झूम के चल, चल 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 घूम के चल, चल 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 घूम के चल। तेरी मेरी शादी होगी, तेरी मेरी शादी होगी, आज नहीं तो कल। चल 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 घूम के चल, चल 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 घूम के चल, चल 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 घूम के चल। बनेंगे जब हम दूल्हा दुल्हन, दिल ही दिल में लोग जलेंगे, करेंगे जब हम प्यार की बातें, सुनने वाले हाथ मनेंगे, प्यार के आगे काम न देंगे दुनिया के खलबल। याली याली या। चल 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 झूम के चल, चल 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 झूम के चल, चल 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 झूम के चल, चल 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 झूम के चल। तेरी मेरी शादी होगी, आज नहीं तो कल। याली याली या। चल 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 झूम के चल, चल चल चल। गाड़ी आगे बढ़ के जीत जीत पीछे न हटेगी। मैं तेरा मजनू तू मेरी लैला, तेरी मेरी खूब पटेगी, अपनी किस्मत बदल चुकी है तू भी रंग बदल। याली याली या। चल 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 झूम के चल, चल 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 झूम के चल, चल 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 झूम के चल, चल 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 झूम के चल। तेरी मेरी शादी होगी, आज नहीं तो कल। याली याली या। चल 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 झूम के चल। साथ बसेंगे वो दिन कितने अच्छे होंगे। हाँ मालूम है कितने चाहिए तुझको अम्मा, मुझको अब्बा, कहने वाले बच्चे होंगे। देख अभी से अरमानों में मचने लगी हलचल। यानी यानी या। चल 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 झूम के चल, चल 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 झूम के चल, चल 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 झूम के चल, चल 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 झूम के चल। तेरी मेरी हाँ शादी होगी। हाँ
तेरी मेरी शादी होगी आज नहीं तो कल चल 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 जून के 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 चल Thank you.
आया हूँ पता भी नहीं। ओ सुल्तान, एक लड़की अंदर सोई हुई है। लड़की? अरे वो नसरीन, उसे मैं रात को लाया था, उसे जगा दो और बच्चे को मेरे पास लाओ। अच्छी बात है। अरे जी हजूर, लड़की को जगाया जाए, बच्चों को यहाँ हाजिर किया जाए। जो हुक्म हजूर। हुक्म किता मिलो। उस्ताद, बात ये है कि छोटा मुँह बड़ी बात कर रहा हूँ, जरा माफ करना। और कहूँ तो क्या कहूँ, कैसे कहूँ और तुम कहो कहो क्या बात है। कहता हूँ उस्ताद, आपको गिरफ्तार करने के लिए 5,000 अशरफिया इनाम था, है ना? और आप मुझे तो आपने 2,000 अशरफिया दी। क्या मतलब? ऐसा कुछ खास मतलब नहीं है उस्ताद, शादी में जरा कमी पड़ रही है। वो कमी पूरी हो जाएगी, आप मुझे मत कम कर दीजिएगा शादी के। सही बात है। बच्चा और लड़की दोनों गायब। क्या करता है? मुझसे ही चालबाजी। बताओ बच्चा कहाँ है? सब तोबा, हमें तोबा, मेरे बाप की तोबा, मेरे बाप के बाप की तोबा, मेरे दादी की तोबा, पुत्रों की तोबा, मुझे बता दो। और सुनो, शाम से पहले पहले बच्चा हाजिर करो, वरना तुम दोनों की खैर नहीं, समझे? जान की खैर नहीं, समय बात नहीं आ जाए। तुम उसे पकड़ कर यार, क्या होगा? ये तुम्हें सोच रहा हूँ क्या होगा। क्या बात है, इतना मोटा जाकर ही बच्ची होती है। हमारे इतने सिपाहियों के होते हुए दारा कैदखाने उस लड़की को छुड़ा कर ले जाए, ये हम सबके लिए बाइक की शर्म है। नामुमकिन अब्बा हुजूर, दारा उस लड़की को कैद से छुड़ाकर कभी नहीं ले जा सकता, हरगिज नहीं ले जा सकता। अगर आप मुझसे पूछो तो ले ही नहीं जा सकता। क्यों नहीं ले जा सकता? है इसलिए कि हमने उसे पहले ही छोड़ दिया था। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपने अपनी मर्जी से लड़की को छोड़ा था? क्यों छोड़ा तुमने? इसलिए हमारी मर्जी। और अब्बा हुजूर, आप ही ने तो फरमाया था कि बलखुरदार बादशाहों की तरह बर्ताव किया करो, जिसे चाहे पकड़ो, जिसे चाहे सुली पिटवा दो। क्या बात है देखो अब्बा हुजूर, इसीलिए तो हमने उसकी जगह नजमा को पकड़ कर पैर कर। ओ क्या बकता, क्या कह रहे हैं आप वजीरदार? हम ठीक फरमा रहे हैं, क्यों बदलू? बिल्कुल सही। इसका ये मतलब हुआ? दारा मुझे गलती से उठा कर ले गया था, लेकिन खैर मैं किसी न किसी तरह आ गई हूँ और साथ में आपका शिकार भी लाई हूँ, यानी तख्त ताज का असली वारिस। शाबाश नस्मा, कमाल कर दिया, ये काम दिखाया है तुमने। अहम बच्चा कहा? मैंने उसे बड़ी महफूज जगह पर पहुंचा दिया है, आप इसे नाम रखिए। क्यों, उसे तो तुम्हें हमारे हवाले करना चाहिए। हाँ हाँ, आपके हवाले कर दिया जाएगा, लेकिन इसमें मेरी एक शर्त। शर्त? कैसी शर्त? यानी आप अपने साहबजादे की मुझे कमीज बना दीजिए। हमें मंजूर है। शादी पहले होगी, बच्चा बाद में आपके हवाले किया जाएगा। नजमा, क्या तुम्हें इन पर भरोसा नहीं? मुझे आप पर भरोसा है, लेकिन आपके साहबजादे पर नहीं। हमें ये भी मंजूर है, फौरन शादी की तैयारी है, लेकिन हमें मंजूर नहीं। और चूंकि आई अब्बाजू, ये क्या मुसीबत है? शादी हमारी है, शर्त नजमा की और मंजूरी अब्बाजू की। नहीं, ये नहीं हो सकता, ये शादी नहीं हो सकती जी। क्यों जी, क्यों नहीं हो सकती? बस नहीं हो सकती। मगर क्यों नहीं हो सकती? अरे वाह, शादी हमारी होगी, बच्चा अब्बाजू को दिया जाएगा। क्या मतलब? मतलब साफ जाहिर है, अगर हमसे शादी करना हो तो बच्चा हमारे हवाले कर दो, ये हमारी शर्त है। कौन मंजूर है? मुझे मंजूर, लेकिन शादी पहले बच्चा बाद में। ये तो बिल्कुल ठीक है, पहले शादी बाद में बच्चा। फजलू, जल्दी से शादी की तैयारी करो, हम शादी करेंगे। आपने एक मांगा था, हमने बड़ी मुश्किल से पांच पांच इकट्ठे किए थे।
क्या याद कर लेकिन इनमें शहजादा कौन सा है? शहजादा? हाँ, जो बच्चा मैंने तुम्हारे हवाले किया था वो शहजादा था। ओह, बगदाद की हुकूमत का वारिस। जी, इनमें से किसी को भी शहजादा बना दीजिए ना। किसको पता चलता है उस्ताद? उसकी माँ को पता नहीं चलेगा। ले जाइए, हम जान छोड़ दीजिए। यूँ तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। ये बच्चे के बिछौने पर मिला है। बिछौने पर मिला? ये किसका है? नजमा? नजमा कौन है? चंगेज की बहन। मैं शायद कल रात नसरीन की जगह नजमा को उठा लाया था। ये सब उसी की चाल मालूम होती है। वो अपना काम दिखा गई। उस्ताद, अगर वो अपना काम दिखा गई तो हम अपना काम दिखाएंगे। हाँ, घबराओ नहीं। आप सुने, रास्ता दिखा दी। देखिए कहीं दौड़ते हैं, घोड़े पे क्या दौड़ेंगे। चलो चलो। संगीत तेरे लिए
रास्ते लौटना मुश्किल है अब मंदिर से रास्ते और रास्ता हमवार हो तो लौटना मुश्किल नहीं रास्ता हमवार हो तो लौटना मुश्किल नहीं अरे तू वहाँ मंजिल बना अपनी जहाँ मंजिल नहीं अपनी जहाँ मंजिल नहीं सब कुर्बान है दिल जिगर ले जाने हमको है जिससे मोहब्बत वो हमारे दिल में है अरे भाई शम्मा महफिल में नहीं और रोशनी महफिल में है आदमी वो कर गुजरता है जो दिल में ठान ले आदमी वो कर गुजरता है जो दिल में ठान ले मुश्किल है नादा जान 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 ले याद रखना उम्र भर वो दिन न आने पाएगा याद रखना उम्र भर वो दिन न आने पाएगा अरे आने वाला वक्त हर एक फैसला कर जाएगा आने वाला वक्त हर एक फैसला कर जाएगा खुद फैसला कर जाएगा जिंदगी जिंदा दिल का नाम है तू जान ले खुश वाले दिल करता अब तो कहना मान ले दिल से दिल मिलना बहुत मुश्किल है ना दादान ने अरे इससे आगे क्या कर इस बदतमीजी का क्या मतलब तुमने हमारी इजाजत के बगैर हमारे कमरे में आने की गुस्सा तुम्हारी शादी हो रही है ना मुबारकबाद देने आया हमें चोरों और दाइयों की मुबारकबाद नहीं चाहिए चोरों को सारी दुनिया ही चोर नजर आती क्या मतलब क्या हम चोर हैं यकीनन क्या तुम कल रात को मेरे यहाँ से छोटे शहजादे को चुरा कर नहीं लाई आज से खेलने की कोशिश मत करो वरना जलकर खाक हो जाओगे जानते हो हम कौन हैं बगदाद की होने वाली मलिका तो तुम्हारी शादी जरूर हो सकती है लेकिन छोटे शहजादे को हमारे हवाले करना होगा और अगर हम इनकार कर दें तो ये शादी नहीं होगी गिरफ्तार कर लो इस बाबू को
एक मौका मुझे भी दो, मौका दो। बात ये थी कि हम बच्चे से बात आपके अब्बा हजूर ठीक कह रहे हैं। देखा अब्बा हजूर, ये हमारी खुशामद करते हैं, हमें खुशामद पसंद नहीं थी। पर लो बस चंगेज, आज ये शादी हो जाने के बाद हमारे रास्ते का आखिरी कांटा भी दूर हो जाएगा। फिर हुकूमत बगदाद की भागदौड़ पूरी तरह हमारे कब्जे में होगी। इससे बढ़कर खुशी की बात और क्या हो सकती है। हाँ चंगेज, अच्छा हुआ कि तुम भी आ गए, आज हमारे सारे रास्ते के कांटे खुद ब खुद दूर हो जाएंगे। चंगे, आज ये पागी पक्के नहीं चला चाहिए। सुनो, जब तक छोटा सा ज्यादा हमारे वाले नहीं करोगे तब तक सलीम हमारी कैद में रहेगा। सिपाहियों, गिरफ्तार कर लो इस पागी को। आगे बढ़ने की कोशिश मत करो, और याद रखो अगर तुम लोगों ने छोटे से जाते की जान से खेलने की कोशिश की तो खून का बदला खड़ा होगा। Stop.
बदली हुई चाल है, ऐसे बिता बेरुखी, कहीं ये क्या हाल है, कहीं ये क्या हाल है। चेहरा लाल लाल है, बदली हुई चाल है, ऐसे बिता बेरुखी, कहीं ये क्या हाल है, कहीं ये क्या हाल है। चेहरा लाल लाल है। आंखों में आंखें डालकर प्यार से देखो, करो हिसाब बराबर। नहीं, ये हिसाब बराबर नहीं हो सकता। तो फिर हम भी यहाँ से नहीं जाएंगे, हमें ये कैफाना मुबारक। नहीं। ए लड़की, ए हसीन लड़की, क्या है यहाँ आने का, क्या लोगे? आप यहाँ से जाने का क्या लेंगे?
एक बात समझ में नहीं आती। क्या बात? तुम इतनी हसीन क्यों लगती हो? और मेरी भी एक बात समझ में नहीं आती। क्या बात है? कि आप इतनी बुद्धू क्यों हैं? बुद्धू? हाँ। मालूम पता है सिपाही नहीं आ रहे हैं। सिपाही? हाँ। तो तुम जल्दी से जाके छुप जाओ, वरना वो लोग तुम्हें दोबारा गिरफ्तार करके ले जाएंगे। अरे वाह, कैदी तुम और छुपू मैं? कैदी हम? हाँ। हाँ तो ठीक है, तो हम छुप जाते हैं। हमारा शिकार यहाँ मौजूद है। एक बार तुम उस बेवकूफ शहजादे की वजह से भाग गई, लेकिन अब तुम हमारे चुंगल से नहीं निकल सकती। बताओ वो बागी दारा कहाँ है? मुझे नहीं मालूम। तुम्हें सब कुछ मालूम है लेकिन तुम बताने से इनकार कर रही हो। अगर हम चाहें तो तुम्हारे इनकार को इकरार में बदल सकते हैं। जानती हो हम कौन है? अच्छी तरह से जानती हूँ। तुम उस कुत्ते के मानिंद हो जो शेर को देखकर दुम दबा कर भाग जाता है और बकरी को देखकर जोर जोर से भौंकने लगता है। बकवास! सिपाहियों, उस साफ लड़की को ऊपर ले जाकर ताले में बंद कर दो। ले जाओ। हम लोगों ने बहुत दूर तक दारा का पीछा किया, लेकिन वो बदमाश निकलकर भाग गया। रियासत की इतनी बड़ी फौज एक बागी को काबू में नहीं कर सकती। ये हमारे लिए पाइसी शर्म है संकेत, पाइसी शर्म है। आज हम बहुत परेशान हैं संकेत, बहुत परेशान। ना जाने हमारा बेटा सिंह आज किस हालत में होगा। दुश्मन की तलाश जारी है, पहाड़ों और जंगलों का कोना कोना छाना जा रहा है। ये बच्चा है? हाँ हाँ उजूर बच्चा है। आपका बच्चा, आपका बच्चा, मेरा बच्चा, क्यों बच्चे? ये बताओ सारा का। उजूर मेरा नाम सुल्तान है। मेरा नाम पदरू है। हाँ सारा का है। हाँ ये बहानेबाजी छोड़ो, वरना अपनी जान से हाथ धो बैठोगे। तुम इस दोनों के साथ जाओ और तारा को खत्म कर दो, और अगर ये तारा का पता ना बताए तो हम दोनों को खत्म कर दो। दोनों को अपने साथ ले जाओ, ये तुम्हें दारा के पास ले जाएंगे। दारा को मिलते ही खत्म कर देना, समझ गए? समझ गए, समझ गए। मगर हुजूर एक बात समझ में नहीं आई, दारा को ये खत्म करने के बजाय दारा ने अगर इसको खत्म किया तो ये इतनी बड़ी लाज महल में ले आना है कि वही दफन करना है। इतनी बड़ी लाज को महल में पहुँचाना तो मुश्किल होगा। हाँ। इसलिए इसे वही दफन कर देंगे। साथ साथ तुम दोनों को भी दफन कर दिया जाएगा। अब उल्होल अगर इन दोनों ने कुछ चाल चलने की कोशिश की तो इनको रास्ते में ही खत्म कर देना।
जाओगे जाओ, हमने तुम्हें तुम्हारे हाल पे छोड़ दिया और हम खुद यहाँ से फौरन ऊपर से कूद के चले जाएंगे। अरे ये क्या कर रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं, पागल हो गए क्या? क्या है? क्या तुम भी मुझे पागल समझती हो? मैं पागल नहीं हूँ, मैं पागल बना हुआ। क्या मतलब? बात दरअसल ये है कि मैं चारों तरफ से नमक हरामों में घिरा हुआ हूँ, इसीलिए पागल बना हुआ, ताकि हर शख्स को उसके असली रंग में देख सकूं। तो क्या तुम? हाँ, मैं भी तुम्हारी तरह छोटे शहजादे की हिफाजत करना चाहता हूँ। फिर तो तुम्हारा बचना बहुत जरूरी है सलीम। लेकिन नसरीन, मैं तुम्हें अकेला छोड़कर नहीं जा सकता। लेकिन तुम यहाँ रहकर भी मुझे नहीं बचा सकते। फिर भी मैं नहीं जाऊंगा, अगर मरना होगा तो हम दोनों साथ मरेंगे, क्योंकि तुम्हारे बगैर मेरा जीवन। चलो हम यहाँ से भागने की कोशिश करें। खाबों की ताबीर नहीं थी, वो ख्वाब मुझे क्यों दिखाई? जो अरमान पूरे नहीं हो सकते, वो अरमान मेरे दिल में क्यों जगा? किस मंजिल पर मैं पहुंच नहीं सकती, उसका रास्ता मुझे क्यों दिखाया? क्या मतलब सुसन है? तुम शाही खानदान के चिराग हो और मैं उजड़े हुए घर का अंधेरा। तुम इतनी बड़ी हुकूमत के शहजादे और मैं एक मामूली घर की एक अदना सिकंदर। उठ जाएंगे, मैं शहजादा शहजादा रहेगा और मैं कनीज कनीज रहेगी। सही वो देखो शाही सिपाही किसी लड़की का पीछा कर रहे हैं। घबराओ मत, अब ये सलीम वो सलीम नहीं रहा, मैं अभी उन बदमाशों को मजा दिखाता हूँ। ठहरो, मैं भी आती हूँ। शहजादे साहब, एक बेकस लड़की पर जुल्म करते हुए तुम्हें शर्म नहीं आती? शर्म तो तुम्हें आनी चाहिए, जंगल में छुपकर एक अदना लड़की के साथ रंगरलियां मना रहे हो। हाँ नसरीन आजहानी सरदार आसिम बैरात की लड़की, हम इससे शादी करने का फैसला कर चुके। हरगिज नहीं, तुम्हारी शादी नजमा के सिवा किसी दूसरी लड़की के साथ नहीं हो सकती। हमारी मर्जी के खिलाफ क्या जबरदस्ती नजमा से हमारी शादी कर देंगे? छोड़ दो इस लड़की को। सलीम, हमसे टकराने की कोशिश मत करो, क्योंकि हम एक बेवकूफ शहजादे के मुंह लगना नहीं चाहते। हम बेवकूफ हैं या अकलमंद, लेकिन नमक हराम नहीं। अलीम चंगेज, हम शहजादे हैं, हमारे खिलाफ तलवार उठाने का मतलब बगावत है।
तुम्हारे खिलाफ आवाज उठाने का मतलब है मारो। करते करते यहाँ भी आ गए। मुझे लड़कियों का पीछा करने की आदत नहीं। दुनियाए मोहब्बत में शायद तुम पहले पहल ही आए हो। तुम आग लगाना सीखे हो, तुम आग बुझाना क्या जाने। सुभान अल्लाह का हो तो अब भी आप जैसा हूँ। बस आपके सुख मुझे दे रहे हैं। आवाज आ रही है, बच्चा यहीं कहीं होना चाहिए। तलाश करो बद्रू। इधर इधर जब तुम्हारी तलाश में जंगलों और बयाबानों के खाक छान रही है, उससे बात करना भी गवारा नहीं तुम्हें। मेरे पास फालतू बातें करने का वक्त नहीं है। नहीं बिल्कुल नहीं, ये तो बेचारे परदेसी हैं, मोहब्बत करना तो हम जानते हैं और कर भी सकते हैं। अगर हर न हो तो एक नमूना पेश करें। मोहब्बत करने का तो मैं भी तैयार हूँ। अपने उस्ताद को सिखाइए ना। मुझे कुछ सीखने की जरूरत नहीं, मैं सिर्फ ये जानना चाहता हूँ कि शहजादा कहाँ है। कहा ना, मिल जाएगा। मिल जाएगा, सिर्फ आपको मेरी मेहमान नवाजी कबूल करनी हो। क्या मतलब? मतलब ये कि आपको कुछ दिनों मेरे यहाँ मेहमान रहना पड़ेगा। हाँ ठीक है, मुझे मंजूर है, लेकिन अगर शहजादा नहीं मिला तो इसका अंजाम अच्छा नहीं होगा। आवाज अच्छा है तो अंजाम भी अच्छा होगा। आइए Mm-hmm.
Thank you.
अगर मैं इसे जाना छुपाता तो ये किसी के हाथ चल जाता हूँ और फिर से बचाना मुश्किल हो जाता। अच्छा, इसीलिए ये बात नहीं समझने को थी। जो कुछ किया अच्छा किया, ऐसे रहने दो और सो जाओ। कल की बात कल सुबह होगी, देखा जाएगा। ये लो अपना इनाम, तुमने शरबत में बेहोशी की दवा मिला। हमारे सबसे बड़े दुश्मन दारा को गिरफ्तार करवा दिया, हम तुमसे बहुत। तो क्या दारा भी गिरफ्तार हो गया? मुबारक हो हजूर, हम कासम बेजाद की लड़की नसीम को गिरफ्तार कर लाए हैं। कहने को तो वो लड़की है लेकिन दारा से कुछ कम खतरनाक नहीं। लेकिन अजीब कहा है, दुश्मन का सारा क्यों हमारे कब्जे में है, अब तक हमारा बेटा हमसे मिलने क्यों नहीं आया? जी तू क्यों रहते थे, क्या कहना चाहते हैं बोलो। शहजादा सलीम अब इस दुनिया में नहीं। चंगेज, हमने उन्हें बचाने की बहुत कोशिश की लेकिन बदमाश दारा ने उन्हें खत्म करके गहरी वादी में फेंक दिया। तो फिर मुबारक बात किस बात की देने आए हो? जब हमारा बेटा इस दुनिया में नहीं तो फिर ये तख्त और ताज किस काम का? सबर से काम लीजिए हजूर। सबर से काम लू चुके, पहले मैं अपने बेटे का इंतकाम लूंगा। तारा सुनी, पहले तू नजमा के पास से बच्चे को उठा के ले गया, फिर हमारे सलीम की जान ले ली। मैं अपने इंतकाम की आग तेरे खून से बुझाऊंगा। अबुल हाल, इसके नापाक हाथों ने हमारी बेइज्जती की है। ये इसके दोनों हाथों को जंजीरों से जगा कर इस तरह खींचा जाए, ये इसके दोनों बाजू जिसम चालक हो। हम ये तमाशा अपने अमीरों के साथ देखें और उन तमाम बागियों को भी सजा देंगे। तैयारी की जाए। Thank you.
रानी, तुम जिंदा हो बेटा। सिंधी हमारा सलीम जिंदा, बच्चा भी हमारे कब्जे में, बच्चा ले लो। बच्चा हासिल करने के लिए तुम्हें मेरी लाश पर से गुजरना होगा। ये तुम क्या कह रहे हो? मैं ठीक कह रहा हूँ बाबू। बाप की गुनाहों में बेटा शरीक होने से इनकार करता है। लेकिन बेटा शरीक, हम जो कुछ भी कर रहे हैं तुम्हारे लिए कर रहे हैं। बच्चा हमें दे दो। लाओ बच्चा आपको दूं, ताकि आप इस निर्णय की जान का गला घोट दे। बेवकूफ, इतना भी नहीं समझता। इसके खत्म होते ही बगदाद का तख्त तुम्हारे कदम चूमेगा। मुझे वो तख्त नहीं चाहिए जिसकी बुनियादें इस मासूम हकदार की खून पर रखी गई हैं। बगदाद के तख्त पाज का हकदार ये नहीं तुम, क्योंकि तुम हमारे बेटे। मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी बदकिस्मती ये है कि मैं आपका बेटा हूँ। और तुम्हें बाप के सामने जुबान चलाता। Thank you.
قاسم بہزاد کی مقدس روح تو گواہ ہے میں نے اپنا وعدہ پورا کیا دارا تم بہادر باپ کے بہادر بیٹے ہو تم نے بغداد اور بغداد کے حکومت کے لیے جو کیا ہے اس کے سلے میں حکومت کی طرف سے رستم بغداد سے خطاب دیا جاتا ہے ہم کیا چنتا کی بات ٹوک ٹو کی بات کریں گے تمہیں بھی فخر بغداد کا خطاب دیا جاتا ہے صاف سے عزت بڑھتی ہے بات یہ ہے کہ میں شادی کے لیے کسرا تجربیا وہ بھی مل جائیں گے شکریہ حضور شکریہ چلو